सो है एवरीवन, आज के ब्लॉग की शुरुआत होती है दिन से। मैं गया बिछा चरा के भी आ गई थी, चरा के गया डर से आई, वहाँ बाघ दिखा मेरे को। ऊपर ही साइड को ले गए थे, ये लोग पत्थर मार रहे थे उस साइड को। और फिर मैं बनी थी आज चक्की की मैकेनिक की, क्योंकि इसको मार के लेके भी गई हम, ये वहाँ भी नहीं सुधरी। मैंने सोचा एक बार देखते हैं, नहीं तो और वहीं पहुँचानी पड़ेगी। मतलब चल रही थी, बंद हो जा रही थी तो पावर नहीं ले रही थी, फिर मैंने इसको बनाया तो चल भी गई थी। मुझे थोड़ा बहुत ये काम आता है, तो थोड़ा बहुत आइडिया, ज़्यादा नहीं है, तो देख लेती हूँ। फिर आज हमारा बनना था पनीर को मैंने कर लिया था बॉयल और मसाले वगैरह कर लिए थे ग्राइंड। आज के लिए बस नहीं, थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।